कौवे भेस बदलकर ट्रेन में सफर कर रहे थे। पहचाना मुझे? लेकिन टीटी इन दोनों को पहचान लेता है तो दोनों को पकड़कर घसीटते हुए ट्रेन से बाहर फेंक देता है। फिर टीटी फटाफट खिड़की बंद कर देता है। खेल खत्म। लेकिन कौवे लोग उड़ने के बजाय ट्रेन में लटके रहते हैं। तभी पुलिस पीछे से पड़ जाता है। तो कौवे फिर से ट्रेन के अंदर घुसकर टीटी को उठा के पटक देता है। तो ये ट्रेन रोक देता है, जिससे पुलिस का गाड़ी ट्रेन से टकरा जाता है। खत्म। और पुलिस अंदर घुसकर टीटी का बैंड बजा देता है। साले कुत्ते। तभी कौवे सब पर्दे के पीछे छिप जाते हैं। तो ये दोनों डंडा लेकर तैयार हो जाते हैं, लेकिन एक दूसरे को